सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल PS अकेडमी और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू PS अकेडमी पॉइंट। दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे कि भारत का कौन सा जलप्रपात कौन सी नदी पर बना है। इन्हें हम ट्रिक से पढ़ेंगे, आपको बिल्कुल भी रटने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो ख़त्म होने के बाद हम इसका टेस्ट भी लगाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत के प्रमुख जलप्रपात। अब देखिए दोस्तों, नंबर पहला जोग या गरसोप्पा, और दोस्तों ये बसा है हमारा शरावती नदी पर। अब देखिए दोस्तों, इसमें है गरसोप्पा, इसमें एक शब्द मिल रहा है सोप्पा, और इसमें है शरावती, सोप्पा शरावती, सेम वॉइस है ना दोस्तों। तो ये हो गया दोस्तों हमारा शरावती नदी पर। और दोस्तों ये जोग या गरसोप्पा हमारे भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जो कि 255 मीटर ऊंचा है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, शिव समुद्रम जलप्रपात, और दोस्तों ये बसा है दोस्तों हमारा कावेरी नदी पर। और दोस्तों अब देखिए इसे, शिव समुद्रम, इसमें से हमने एक शब्द निकाला शिव, शिव यानी शंकर भगवान, शिव भगवान। और दोस्तों कावेरी में से हमने एक शब्द निकाला बैरी, बैरी, यानी कि दोस्तों शिव जी का, शंकर भगवान का कोई बैरी नहीं होता। क्या? हाँ दोस्तों, शंकर जी का या शिव भगवान का कोई बैरी नहीं होता। और दोस्तों ये 90 मीटर ऊंचाई पर बना है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं, गोकक जलप्रपात, और दोस्तों ये बस बना है हमारी गोकक नदी पर। और दोस्तों ये 55 मीटर ऊंचा है। गोकक जलप्रपात और गोकक नदी, इसे तो याद करना नहीं है, ये तो सेम है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, अगला है दोस्तों हमारा चूलिया जलप्रपात, और दोस्तों ये बना है हमारा चंबल नदी पर। अब देखिए दोस्तों, चंबल को रिलेट कर रहे हैं दोस्तों हम कंबल से, चंबल कंबल सेम वॉइस है ना। तो चंबल को हमने किससे रिलेट किया? कंबल से। और दोस्तों जब हमें सर्दी लगती है, जब हमें ठंड लगती है, तो हम क्या करते हैं? कंबल ओढ़ लेते हैं। क्या? हाँ दोस्तों, जब हमें सर्दी लगती है, ठंड लगती है, तो हम क्या करते हैं? कंबल ओढ़ लेते हैं। और जब कंबल ओढ़ने के बाद भी ठंड लगी तो हम क्या करते हैं? इसमें देखिए दोस्तों चूलिया, इससे शब्द निकला हमारा चूल्हा, चूलिया चूल्हा, यानी कि दोस्तों जब हमें कंबल में भी ठंड लगी तो हम कहाँ चले जाते हैं? चूल्हे के पास बैठ जाते हैं और वहाँ पर तापने लगते हैं। अब देखिए दोस्तों आ गया हमारा पुनासा जलप्रपात, और दोस्तों ये भी बसा है हमारा, ये भी बना है चंबल नदी पर। अब देखिए दोस्तों, जब हमें ठंड लगती है तो हम कंबल में चले जाते हैं, और उसमें भी ज़्यादा ठंड लगती है तो हम कहाँ? चूल्हे के पास चले जाते हैं और तापने लगते हैं। और जब चूल्हे के पास फिर भी हमारी ठंड नहीं रुकती, हमें फिर भी ठंड लगती है, तो क्या हम पुनः, पुनः में देखिए दोस्तों ये शब्द निकल रहा है पुनः, यानी दोस्तों पुनः हम कहाँ चले जाते हैं? कंबल में, चंबल कंबल, पुनः हम कहाँ चले जाते हैं? कंबल में, और फिर उड़कर सो जाते हैं। यानी कि दोस्तों जब हमें ठंड लगेगी तो हम कंबल में जाएंगे, और जब कंबल में भी हमारी ठंड नहीं रुकेगी तो हम चूल्हे के पास चले जाएंगे। और दोस्तों जब चूल्हे पर भी हमारी ठंड नहीं रुकती है तो हम पुनः कंबल में चले जाएंगे और उड़कर सो जाएंगे। और दोस्तों ये चूलिया जलप्रपात है, ये 18 मीटर ऊंचा है। और दोस्तों पुनासा जलप्रपात हमारा चंबल नदी पर बना है, जो 12 मीटर ऊंचा है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, बिहार जलप्रपात, और दोस्तों ये बसा है हमारा, ये बना है टोंस नदी पर। अब देखिए दोस्तों, बिहार, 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 इसमें शब्द क्या निकल रहा है? बिहार। और टॉन्स, और दोस्तों इसमें क्या शब्द निकल रहा है? टॉन्स, टॉस, टॉस, बे हार गए क्या? टॉस, क्या? हाँ भाई, बे टॉस जीत नहीं पाए, बे टॉस हार गए, बे हार गए क्या? टॉस। और दोस्तों ये बिहार जलप्रपात हमारा टॉन्स नदी पर 100 मीटर ऊंचाई पर बना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, हुंडरू जलप्रपात, और दोस्तों ये बना है हमारा स्वर्ण रेखा नदी पर। अब देखिए दोस्तों, हुंडरू घुंघरू, हुंडरू घुंघरू सेम वॉइस निकल रही ना। और दोस्तों ये स्वर्ण रेखा, स्वर्ण मतलब सोना। अब देखिए दोस्तों, प्राचीन ज़माने में
जब राजा महाराजा लोग होते थे और जो उनका जो मनोरंजन के लिए मुजरा कराने वाली बुलाई जाती थी, तो वो घुंघरू किसकी पहनती थी? सोने की। क्या? हाँ भाई, राजा महाराजा वाली बात है। वो सादा घुंघरू तो पहनती नहीं थी, कैसी पहनती थी? सोने की बनी हुई घुंघरू, और मुजरा करती थी, यानी हुंडरू घुंघरू। घुंघरू कैसी पहनती थी? स्वर्ण, सोने की। और दोस्तों ये हुंडरू जलप्रपात हमारा स्वर्ण रेखा नदी पर 74 मीटर की ऊंचाई पर बना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा धुआंधार जलप्रपात। और दोस्तों ये बना है हमारा नर्मदा नदी पर। अब देखिए दोस्तों, नर्मदा, इसमें एक बस निकल रही है मर्द की। नर्मदा मर्द, नर्मदा मर्द, मर्द क्या बस निकल रही है? मर्द की। अब देखिए दोस्तों, जो लोग मर्द होते हैं वो किसी भी मैदान में युद्ध लड़ते हैं तो धुआंधार लड़ते हैं। क्या कैसा लड़ती हैं? धुआंधार, अंधाधुंध, पीछे नहीं हटते। वो जो मर्द होते हैं वो जब भी युद्ध लड़ते हैं तो धुआंधार लड़ते हैं। और आगे देखिए दोस्तों, एन्ना जलप्रपात। और दोस्तों ये भी बना है हमारा नर्मदा नदी पर। अब देखिए दोस्तों, एन्ना यानी कि धुआंधार लोग, जो मर्द लोग होते हैं वो धुआंधार तो युद्ध लड़ते हैं, लेकिन एन्ना ये नहीं करते। क्या? कायरता, कायरता नहीं करते। वो जो मर्द लोग होते हैं वो धुआंधार लड़ते हैं, लेकिन ये नहीं करते। क्या नहीं करते? कायरता नहीं दिखाते। क्या? हाँ भाई, जो मर्द लोग होते हैं वो धुआंधार युद्ध में लड़ते हैं, लेकिन कायरता नहीं दिखाते। ये नहीं करते, कायरता नहीं दिखाते। अब देखिए दोस्तों, धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी पर 10 मीटर की ऊंचाई पर बना है, तथा एन्ना जलप्रपात नर्मदा नदी पर 183 मीटर की ऊंचाई पर बना है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं पायकारा जलप्रपात। और दोस्तों ये बना है हमारा नीलगिरी क्षेत्र पर। अब देखिए दोस्तों, अब इसमें देखिए दोस्तों, गिरी में एक शब्द निकल के आ रहा है गिरना, गिरी गिरना, गिरना। और दोस्तों पायकारा में एक शब्द निकल के आ रहा है पायकारा, पकड़ा, पकड़ा या पकड़ा, पायकारा पकड़ा, पकड़ा या पकड़ा या पकड़ना, पकड़ना। अब देखिए दोस्तों, जब कोई दोस्तों गिर रहा हो तो उसे पकड़ लेना चाहिए। क्या? हाँ भाई, जब कोई अगर गिर रहा हो तो उसे पकड़ लेना चाहिए, उसे गिरने नहीं देना है। हमें सबको साथ लेकर चलना है, इसी में हमारी और सबकी भलाई है। जब कोई लोग गिर रहा हो, कोई व्यक्ति गिर रहा हो तो उसे पकड़ लेना चाहिए, इसी में हमारी भलाई है। चलिए दोस्तों, इस प्रकार हमारे रिलेट हो गए। अब लगाते हैं क्वेश्चन टेस्ट। चलिए दोस्तों, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पर बना है? आपको सिर्फ 3 सेकंड मिलते हैं। चलिए दोस्तों, इसका आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, शरावती नदी पर, यानी गरसोप्पा। और सिम्बोस क्या है? शरावती, सोप्पा शरावती। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, बिहार जलप्रपात किस नदी पर बना है? आपको सिर्फ 3 सेकंड। चलिए दोस्तों, इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर डी, टॉन्स नदी पर। बे हार गए, क्या हार गए? टॉस, बे टॉस हार गए। चलिए दोस्तों, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर बना है? आपको सिर्फ 3 सेकंड है। चलिए दोस्तों, इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, नर्मदा नदी पर। यानी कि जो मर्द लोग होते हैं वो युद्ध में कैसे लड़ते हैं? धुआंधार, अंधाधुंध, पीछे नहीं हटते भाई। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, एन्ना जलप्रपात किस नदी पर बना है? आपको सिर्फ 3 सेकंड मिलते हैं। चलिए दोस्तों, इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, नर्मदा नदी पर। यानी कि जो लोग मर्द होते हैं वो धुआंधार लड़ते हैं, अंधाधुंध लड़ते हैं, लेकिन वो कभी कायरता नहीं दिखाते। ये नहीं करते, क्या नहीं करते? कायरता नहीं दिखाते। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, पुनासा जलप्रपात किस नदी पर बना है? आपको सिर्फ 3 सेकंड मिलते हैं। चलिए दोस्तों, इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी, चंबल, यानी कम्बल। यानी कि जब दोस्तों हमें सर्दी लगेगी तो हम कंबल में जाएंगे, कंबल ओढ़ लेंगे। और दोस्तों उसके बाद भी सर्दी नहीं रुकी तो हम कहाँ? चूल्हे के पास चले जाएंगे। और दोस्तों हमें फिर भी सर्दी लग रही है तो हम पुनः कंबल में चले जाएंगे, कंबल ओढ़ लेंगे और सो जाएंगे। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, पायकारा जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? आपको सिर्फ 3 सेकंड मिलते हैं। चलिए दोस्तों, इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, नीलगिरी क्षेत्र। अब देखिए दोस्तों, इसमें दोस्तों हमने बताया था गिरी यानी गिरना, और जब कोई गिर रहा हो तो उसे हमें पकड़ लेना चाहिए। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर बना है? चलिए दोस्तों, आपको सिर्फ 3 सेकंड है। चलिए दोस्तों, इसका होगा ऑप्शन नंबर सी, कावेरी नदी पर। अब देखिए दोस्तों, यानी कि जिससे भगवान कोई बैरी नहीं होता।
शिव का कोई बैरी नहीं होता। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, होंडारू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? आपको सिर्फ 3 सेकंड मिलते हैं। दोस्तों इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी, स्वर्णरेखा नदी पर। यानी कि राजाओं का मनोरंजन करने के लिए क्या पहनकर मुजरा करती थी वो? घुंघरू। और घुंघरू कैसे होते थे? सोने के घुंघरू पहनकर मनोरंजन के लिए वो नाचती थी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, चूलिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? आपको सिर्फ 3 सेकंड मिलते हैं। चलिए दोस्तों इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, चंबल नदी पर। यानी कि दोस्तों जब हमें ज़्यादा सर्दी लगेगी तो हम पहले कंबल में जाएंगे, और दोस्तों उसके बाद और ज़्यादा सर्दी लगेगी तो हम कहाँ चले जाएंगे? चूल्हे पर तापने के लिए। चूल्हे पर तापने के लिए। चलिए दोस्तों यहाँ पर हमारा आज का ये टेस्ट ख़त्म होता है। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक करने से हमें बहुत मनोबल बढ़ता है। और साथ ही साथ जब आप हमारे चैनल पर कमेंट करते हैं तो उससे हमें आगे कार्य करने की प्रेरणा मिलती है। और दोस्तों ये ट्रिक बनाने के लिए हमें बहुत मेहनत करना पड़ता है, इसलिए दोस्तों आप हमें लाइक ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आप घर बैठे ही अपने फ़ोन में फ्री में ऐसी फ्री ट्रिक्स पाना चाहते हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा देना। पूरा वीडियो ध्यान से देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।